हमारे ट्रिप प्लानर हमारी हल्ला बोल टीम टू कलाकंद स्ट्रीम ये और ये हमारा पहला ब्लॉग है और हम इसी तरह ब्लॉग अपलोड करते रहेंगे। शाकाहारी भोजन ढूंढते ढूंढते हम लोग यहाँ पे समोसा खा रहे हैं। समोसा पार्टी। हेलो हेलो प्रेसिडेंट, ये हमारे वाइस प्रेसिडेंट, ये हमारी टीम। नेक्स्ट डालने के लिए फोटो ली जा रही है गाइस। कजन स्ट्रिप है जिसमें बड़े लोग वहाँ पे कोने में बैठे हैं। लेकिन एक सेकंड, अरे कहना क्या चाहते हो? ताई जी आप कजन स्ट्रिप पे आई हैं, कैसा फील हो रहा है आपको? बहुत अच्छा, बहुत मजा आ रहा है। मजा आ रहा है ना? ये हमारे सबसे बड़े बाबा है। बाबा जी, बाबा जी, हेलो बाबा। ये एस्थेटिक वीडियो में एक झोला लेके चल रहे हैं। हेलो गाइस, हेलो। ये हमारी हल्ला बोल टीम। हम लोग नैना देवी मंदिर दर्शन कर चुके हैं और अब कहाँ जा रहे हैं? अब हम लोग कैची धाम के लिए जा रहे हैं अपनी गाड़ी में बैठने। अब गाड़ी के पास जाएंगे, उसमें बैठेंगे वॉक करने के बाद 5 मिनट में। अच्छा, फिर पहुंचेंगे अल्मोड़ा। ठीक है, तो बने रहिए हमारे ब्लॉग में। ठीक है, समझ गया। ठंडी इतनी बुरी बढ़ चुकी है कि तीन लेयर पहनने के बाद भी ठंडी मिट नहीं रही है। सो आप अगर आ रहे हो यहाँ पे तो बहुत सारे कपड़े लेके आओ। हम लोग कहाँ जा रहे हैं? हम लोग कैसे धाम जा रहे हैं दर्शन करने। हमारे साथ बिल्लू को जा रही है। करौली बाबा में दर्शन हो चुके हैं। फोटोज वीडियोस अलाउड नहीं थे, फोन कैमरा अलाउड नहीं थे, इसलिए
व्लॉग्स में सक्सेस। हेलो गाइस, वी आर हियर। देखो ना हम आ गए हैं इस फ्रॉग पॉइंट व्यू पे। अभी वो आपको एक ग्रीन कलर की ब्रिज दिखेगी, शायद चुकी हूँ मैं, देख चुके गाइस। आपको एक ग्रीन कलर की ब्रिज दिखाई है, उस ग्रीन कलर की ब्रिज पे हम लोग जा रहे हैं। तो हमारे साथ हमारा पूरा परिवार एक एक करके दिखेगा। एक देखिए ये है उल्टी करती हुई आई है, इसलिए थोड़ी सी सुस्त हो गई है बेचारी बच्ची। ये रास्ता बहुत सकरा है गाइस, इसीलिए व्लॉग बनाना थोड़ा सा खतरनाक है, लेकिन फिर भी हम लोग खतरा उठाए। कितना अच्छा रास्ता है। अगर बड़े लोग मान गए तो हम लोग उस पुल तक जरूर पहुंचेंगे, जरूर। उतर जाना है। ये सकरा रास्ता है, ये वो सीढ़ी एकदम खतरों के खिलाड़ी वाली फीलिंग आने वाली है। एकदम खतरों के खिलाड़ी वाली फीलिंग आएगी। खतरों के खिलाड़ी बनके एक बार देखने गए हैं कि अच्छा है कि नहीं। फ्रॉग है, फ्रॉग वाला। एक लोग जाइए बस, एक टाइम पे सब लोग मत जाइए उसमें। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? ये हिल रहा है, नहीं कोई हिल, वो देखिए। आराम से लटकाया हुआ है। चले चाहिए चाहिए। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। सावधानियां बरतने के बाद हम इस पुल को पार कर चुके हैं, खतरों के खिलाड़ी बन चुके हैं। अब हम उधर जा रहे हैं। हेलो, हाय, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। माई सेल्फ पुनीत अग्रवाल अच्छा, एंड साक्षी's ब्रदर। ठीक है। द व्यू गाइस, व्हाट व्यू। इधर आओ, इधर खतरों के खिलाड़ी वाला रास्ता है उस फ्रॉक तक पहुंचने के लिए, लेकिन इधर जाने के लिए कोई अलाउ नहीं करेगा गाइस, इसलिए यहीं से एंजॉय करते हैं हम। ठीक है, समझ गया। फ्रॉग देखने के लिए पूरा पुल पार करके आया। देखिए अब ये फ्रॉग नहीं लग रहा है, ये टॉर्टोइज लग रहा है। देखिए हाँ, इस एंगल से तो फ्रॉग बिल्कुल नहीं लग रहा है। जो भी है व्यू बहुत सुंदर है, फोटोज बहुत अच्छी आ सकती है इसमें। रील बन पाएगी कि नहीं बन पाएगी वो तो यहाँ हम लोग बहुत सिंपल सा रील बनाने वाले। हर जगह अब दिखे तू, हल्ला बोल हल्ला बोल। हम लोग चेक इन हो चुके हैं हमारे एयरबीएनबी में। इसका टूर बहुत जल्दी देंगे हम लोग कई बार चेकिंग, बहुत बार चेकिंग हो चुके हैं। सुबह निकलना भी है, जल्दी टूर देता जल्दी आपको दिखाएंगे। जस्टिस नहीं कर रहा है गाइस, लेकिन व्यू बहुत ज़्यादा ही प्यारा है, एकदम पूकी व्यू है। ये क्यूटी श्रीवी भी आई है हमारे साथ। देखो रैबिट और रैबिट, हाई कर दो हाय क्यूटी, हेलो। नमक दे दो। फायर नाइट। सब लोग पास में आओ। बनारस वालों, आपके लिए यही गाना। उसी रोड पे है ना, यहाँ बीच में पड़ता है। अच्छा, वो अलग में पड़ता है। एक बार क्या करा ट्रिप पे।
एंजॉय कर रही हो। अच्छा